ये है अल्लाह की बनाई एक ऐसी अजीबो गरीब चिड़िया जिसके सामने सारे इंजीनियर्स भी फेल हैं। इसका नाम है रुफ्स हॉर्नेरो, जिसे लोग ओवन बर्ड भी कहते हैं। ये परिंदा मिट्टी, घास और सूखे पत्तों से एक ऐसा घोंसला बनाता है जो देखने में तंदूर जैसा होता है, लेकिन असल में ये एक किला होता है। सबसे पहले तो ये चिड़िया अपना घोंसला ऊंची और मुश्किल जगहों पर बनाती है ताकि कोई शिकारी परिंदा या जानवर वहां तक न पहुंच सके। फिर उसका बनाया घोंसला सिर्फ दिखने में ही सुंदर नहीं होता, बल्कि इतना पक्का और मजबूत होता है कि बारिश, तूफान और यहाँ तक कि इंसान भी उसे आसानी से तोड़ नहीं सकता। और सबसे खास बात, हर बार ये नई जगह पर नई डिजाइन से अपना घर बनाती है। यानी इंजीनियरिंग भी, क्रिएटिविटी भी सब अल्लाह की दी हुई। बेशक अल्लाह ने परिंदों को भी वो समझ दी है जो इंसानों को सोचने पर मजबूर कर देती है। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे?